वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल नीलेश बी ब्लॉग। और आज हम जा रहे हैं अपनी धनों की सर्विसिंग कराने, तो चलो चलते हैं। चलो। और ये रही हमारी धनो जो कि मेरा फ्रेंड चला रहा है। तो हम अपनी धनों को लेकर निकल चुके हैं। और हम पहुंच चुके हैं अपनी दोस्त की दुकान में। और ये रहा हमारा दोस्त जो कि बहुत थक चुका है, और इसकी स्माइल तो वाह। और हमारी धनों का काम चालू हो चुका है। और हमारा दोस्त बहुत ही मेहनत कर रहा है, और हमारी गाड़ी का काम लगभग हो ही गया है। और हमारी गाड़ी का काम हो चुका है। और हमारे दोस्त को बाय बाय बोलते हैं और चलो चलते हैं। और मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो के साथ में। बाय बाय।